तृतीय स्कंद सप्तदश अध्याय मैत्रेयवाच ब्रह्मावचन देव गणे शुणिले कल्पित कारणे विधाता पादे प्रणमिले आनंदे निज पुरे गले दितिंक शाप आज्ञा पाई पुत्रंक जन्म से हुई 7 बरस पूर्ण हेला बेनी बालक प्रसविला सेवेनी पुत्र जन्म काले निगम द्वंद्व अंतराले घोर उत्पात भयंकर देखि कंपिले सुर नर चर अचर अंगे मोहि कंपिला महा भय पाई दहिबा प्राय अष्टदिगे दिशन्ति अनल संयोगे भूमि उल्लुक वज्र संगे समुद्र कंपिला तरंगे एकिश बहि पवन उच्चे करई घोर सन घोर प्रचंड वात बळे वृक्षे उड़िले अंतराळे धुनि पुरिला 10 दिश निबिड़ अंधार आकाश गगने जेते ज्योति थिले घोर तिमिर प्रकाशिले गगने नदी सही पथ तेजे आकाश गला ग्रस्त नदीक जल सुखीगला नदी ता पंक प्रकाशिला आकाशे चंद्र दिवाकर मंडल दिशे अंधकार निर्घाते रथ घोष देले जेने गर्जई अंतराळे हेरव गण पूर्व मुखे नाद करती अति दुखे करती अति घोर स्वन तुंडे की जले हुतासन शृगाल स्वान आदि खरे नाद करती अति घोरे गंधर्वे सूर्य मुखे मिली कांदती ऊर्धे मुख तोली वृक्षु पड़ते पक्षी गणे अरण्ये पशु घोर सोने मृत्यु पुरुष उत्सर्गंती पति पतिनी महाभीति गाव दुहंते रक्तस्रवे गगने घोर नाद सुवे आकाश पुरी मेघमाळे प्रत्यह वर्षंती गहळे भृंगे रावंती शक्तियुक्ते वृक्षे पड़ती बिना बाते आकाशे ग्रह गण मिली शून्ये चाहती तारावली ग्रहे करती घोर रण प्रखर दिशे अग्निकोणम उत्पात दिशे गुरुत्वरे प्रजाए कंपिले निर्भरे सनक आदि चारि भाई देखती शून्ये मार्गे रही विश्व संसारे महात्रासे सृष्टि प्रलय प्राय दिशे हेमंत कश्यप भुवने पुत्रे बढ़ती दिने दिने स्वभावे कश्यप शरीर दिशई महाभयंकर पर्वत प्राय दिने दिने बढ़िले कश्यप भुवने धीरे किरीट हेममये भजे भुवने किबाक्षय धीरे किरीट हेममये उच्चे भुवने किबाक्षय रंगवसन कटी माजे सुरंग मेखला विराजे सर्वसुमन गदा हस्ते नित्ये आसन्ति नाना पते गृहे मिलन्ति घोर नादे भूमिकंपई बाजी पादे हेमंत पुत्रंकर गति देखि कश्यप प्रजापति नामकरण होम कला बेनी पुत्रंक नाम देला वज्र कठिन देखि बपु ए बड़ हिरण्यकशिपु अनुज चाहि देखि दक्ष कल्पिला नाम हिरण्याक्ष दिनकु दिन महाबपु बढ़िला हिरण्यकशिपु तपे ब्रह्मा को सेवा कला स्वभावे तेजे अनर्गला गदा बुलाई महारसे बेगे धाइला से हरसे चालन्ते ऋणु झुणु बाजे कुसुम माला गले साजे कंधे पकाई गदा बर कियबा देवा पटांतर तार गमन मनोपम देखि पलांती रिपुजम निर्भये बुलंती जगते देव दानवे भूमिगते देवता रिपु पुरी देखि भाजिले त्रिदश उपेक्षी आकाश मार्गे देव माने छाड़ी पशिले घोर बने बने लुचिले तार दर्पे गरुड़ भये जेने सर्पे स्वर्गे बसिला बेगे जाई देखई स्वर्गे लोक नाही देवता इंद्र राजतुले स्वर्ग संपद छाड़ी गले दक्षिण इंद्रर संपद अनेक कला घोर नाद मुहूर्ते स्वर्ग पुरे रही पुणी मिलिला मंचे जाई असुर विचार मने पशिबी वरुण भुवने मोहर प्राय पद बले केवा अछंती पाताले हेमंत मने विचारिला जलदि मध्यरे पशिला स्वभावे विश्वरूप काये हस्तिर प्राय अवगाहे जले पसंते महासुर कंपिला वरुणर पुरम भाजिले जल जंतु माने केवा मिलिब तार रणे हेमंत कही पलाइले गभीर जले से पशिले हेमंत वरुण भुवने बहु बरस कोपमने भ्रमई करे गदा धरी केतारे समरे उभारी रात्रे गमन एक दिने मिलिला वरुण भुवने बुलाई करे गदा धरी घोर शबदे महाबली मु एबे तोर भुवन रे रहिली बहु संवत्सरे
ତୁ ମୋତେ ଗଦା ଯୁଦ୍ଧ ଦେବୁ, ନଦେଲେ ଭୁବନେ ନଥିବୁ। ହେମନ୍ତ ଶୁଣିତା ବଚନ ଜଳାଧିପତି ମହାଚ୍ଛନ୍ନ। ନିରକ୍ଷ ଜନ ପ୍ରାୟ ହୋଇ କହଇ ଶିରେ କର ଦେଇ। ଭୋବୀର ରହ ଦିନା କେତେ ଶୁଣି ଦାନବ କୋପଚିତେ। ତୁ ଯୁଦ୍ଧ କର ମୋର ତୁଲେ ନହିଲେ ନଥା ଭୁବନରେ। ତୁ ଲୋକପାଳ ଶିରୋମଣି ତୋହର ମହିମା ମୁଁ ଜାଣି। ମିଳିଲି ତୋହର ସମ୍ମୁଖେ ସମର କର ଆତ୍ମସୁଖେ। ଧର୍ମଧାତାଙ୍କ ମଧ୍ୟ ମେରୁ ବୀରମାନଙ୍କ ଦର୍ପଚୁରୁ। ମୋହର ଦର୍ପ ଏବେ ହର ସୁଖେ ରାଜୁଷ ଜାଗ କର। ହେମନ୍ତ ତାର ବାକ୍ୟ ଶୁଣି କୋପେ କହଇ ସାଧୁବାଣୀ। ତୁ ବୀର କହୁ ମୋର ହିତେ ମୁଁ ତୋତେ ବୁଝାଇ କେମନ୍ତେ। ତୁ ମହାବୀରଙ୍କର ବୀର ମୋ ବୋଲେ କୋପ ତୁ ନ କର। ଯେ ତୋର ତୁଲେ ଯୁଦ୍ଧ କରି ମିଳିବ ମୋତେ ଦୟା ଭରି। ତୋତେ ମାରିବ ସେ ସମରେ ତୁ ପୁଣି ସଂଗ୍ରାମ ଭୂମିରେ। ଏ ରୂପ ବହିବୁ ଜଗତେ ତୋହର ପ୍ରାୟ ଦୁଷ୍ଟ ଚିତେ। କହଇ ବିପ୍ର ଜଗନ୍ନାଥ ତୃତୀୟ ସ୍କନ୍ଧେ ଭାଗବତ। ଇତି ଶ୍ରୀମଦ୍ଭାଗବତେ ମହାପୁରାଣେ ପାରମହଂସ୍ୟାଂ ସହିତାଂ 82 ତୃତୀୟ ସ୍କନ୍ଧେ ଅସୁର ବରୁଣପୁରେ ଯୁଦ୍ଧ ଆରମ୍ଭେ ନାମ ସପ୍ତଦଶ ଅଧ୍ୟାୟ। ବୋଲ ନନ୍ଦୀ କୁମାର ହରି ହରି ବୋଲ।